अब जहाँ बिग बॉस में तो हिना खान को लजीज खाने का लुत्फ उठाने को नहीं मिला, लेकिन अब हिना खान गोवा में लगता है कि इसका अच्छे से फायदा उठा रही हैं। जहाँ हिना खान केकड़े को कुछ ज्यादा ही पसंद कर रही हैं। अरे नहीं नहीं, हम आकाश की नहीं बल्कि हम असली केकड़े की बात कर रहे हैं। और हमारी इस रिपोर्ट में आप हिना खान की ये डिनर प्लेट तो देख ही रहे हैं, जहाँ एक तरफ केकड़ा है और दूसरी तरफ है फ्रेंच फ्राइज, और इसके साथ हिना खान ने सैलेड चूज किया। वहीं गोवा में तो नारियल पानी का अलग ही मजा है, जिसका लुत्फ उठाना हिना खान को काफी अच्छे से आता है। यहाँ तो अब हम यही कहेंगे कि हिना खान, आप रॉकी को अब ज्यादा चिढ़ाना बंद कीजिए और जल्दी से जल्दी उनके पास आइए और उन्हीं के साथ कहीं एक लॉन्ग ट्रिप पे जाइए, जिससे आप दोनों को आपके सभी फैंस एक बार फिर से साथ देखें। फाइनल कट एंटरटेनमेंट डेस्क। Please subscribe for more updates.